कविता किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही पौष्टिक लड्डू। एक लड्डू रोज खाने से आपके बाल घने होंगे और चेहरे पर ग्लो आएगा। इससे आपकी हड्डियां मजबूत होगी और ये आपकी थकान को भी दूर करेगा। तो इस लड्डू को आप एक बार बनाकर जरूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पर हम पैन चढ़ाएंगे। इसमें हम डालेंगे आधा कप मूंगफली। इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसे हम चटकने तक भूनेंगे। तो देखिए अब ये चटकने लगा है, तो अब इसे हम निकाल लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप बादाम। इसे हम 30 सेकंड के लिए भून लेंगे। गैस यहाँ पर धीमी रखेंगे। इसे हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे। तो इसे हमने 30 सेकंड के लिए भून लिया है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1/4 कप सूर्यमुखी के बीज। इसे भी हम 30 सेकंड के लिए लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो अब 30 सेकंड हो चुके हैं। अब इसे भी निकाल लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे 1/4 कप कद्दू के बीज। इसे भी हम 30 सेकंड के लिए भून लेंगे। तो अब 30 सेकंड हो चुका है। तो अब इसे भी हम निकाल लेंगे। अब इन सभी चीजों को थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो अब ये थोड़ा ठंडा हो चुका है। अब हम एक मिक्सर जार लेंगे। इसमें इन सभी चीजों को डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे 1/4 कप नारियल का बुरादा, 2 चम्मच पिस्ता और 1 कप गुड़ डाल देंगे। अब इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए इसे हमने पीस लिया है। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो इसे हमने निकाल लिया है। अब इसमें डालेंगे 2 चम्मच घी। इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसे हमने मिला लिया है। अब हम इसका लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह से बना लेंगे। और इसी तरह हम सभी लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आप भी इस लड्डू को बनाकर एक बार जरूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।